మా టీవీ11 న్యూస్ ఛానల్ వీడియోస్ ని లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి మరియు సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. అలాగే మా లేటెస్ట్ అప్డేట్స్ కోసం బెల్ ఐకాన్ ని ప్రెస్ చేయండి. వెల్కమ్ టు టీవీ11. నా పేరు హబీబ్. న్యూస్ ఇన్ డీటెయిల్స్. हैदराबाद के इलाके एलबी नगर नागोल अलकापुर चौरस्ते के पास लक्की रेस्टोरेंट में दो दोस्त कल रात 12 से जुमेरात को 10 से 10:30 बजे के दरमियान बिरयानी खाने गए। उसी दरमियान बिरयानी खाते वक्त बिरयानी के प्लेट में से अचानक स्टेपलर पिन निकला। इसको देखने के बाद कस्टमर ने फौरी वेटर को बुलाया। वेटर को बुलाकर स्टेपलर पिन बताया। वेटर ने नज़रअंदाज करते हुए सही जवाब नहीं दिया। उसके बाद मैनेजर को बुलाकर बिरयानी से स्टेपलर पिन निकला। इस तरह से कस्टमर ने मैनेजर से कहा। मैनेजर ने कस्टमर से बदतमीजी से पेश आया, ऐसा कस्टमर ने इल्ज़ाम लगाया है। बहरहाल लक्की रेस्टोरेंट अलकापुर चौरस्ते नागुल के पास कल ये वाक़े के बाद दूसरे ग्राहक भी देखकर चमक गए हैं। नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि आदमी अपने पैसे खर्चा करते हुए जिस तरह से रेट रखते हैं होटलों में, उसी तरह से दिल भर कर रेट देते हुए जब खाने के लिए आते हैं तो उनको साफ सुथरा और नहीं मिल रहा है। और ऐसे बिरयानी में स्टेपलर पिन आने की वजह से ग्राहक परेशान होकर मैनेजमेंट से कहा तो मैनेजमेंट भी नज़रअंदाज कर रहा है। कस्टमर ने टीवी11 को बताया है कि ये इसकी इत्तला फौरी फूड इंस्पेक्टर को देगी और उन्होंने कहा कि लक्की रेस्टोरेंट जो अलकापुर चौरस्ते के पास है, उन्होंने बिल भी लिया और उस चीज़ के फौरी फ़ोटो लेकर मीडिया के हवाले कर दी है। बहरहाल लक्की रेस्टोरेंट होटल जो नागुल अलकापुर के पास है, फौरी मैनेजमेंट को अपनी गलती को कबूल कर आइंदा ऐसी ना गलती हुए ऐसा देखना चाहिए। बहरहाल हम फिर एक बार हैदराबाद के जितने भी होटल्स हो या टिफ़िन सेंटर हो या फास्ट फूड सेंटर हो, अपने कस्टमरों को सही सर्विस देंगे तो साफ़ सुथरा रखेंगे तो कितनी भी दूर हो वो आकर कस्टमर खाएंगे। बहरहाल हम किसी होटल को या किसी कारोबार करने वाले को अपना टारगेट नहीं बनाते हैं। बहरहाल उनकी जिम्मेदारी, उनका फ़र्ज उनको याद दिला रहे हैं। बहरहाल एलबी नगर नागुल के पास अलकापुर चौरस्ते पे लक्की रेस्टोरेंट में ये वाक़ये के बाद हैदराबाद की आवाम अब होटलों में खाने के लिए सोच रही है। टीवी11 न्यूज़ हैदराबाद। अरे आलू बात करो। ये बोल रहा है क्या है? ये बोले क्या बोल रहा है? क्या करेंगे तुम्हारा बच्चा वाले के बात बोले ना, चेंज करके दे दो बोल के बोले, जब भी बोले चेंज नहीं करके दिए तू चेंज की बात दोनों में की बात करें तो हो जाता है। ये सब्जेक्ट का क्या बात है बोला? आ गया वो भाई उसको बोल रहा है। हां वही सोचता नहीं है ना। सोचने में एक जने तो ऐसे पुकारते हैं। మీ కొడుకులు కావచ్చు, మీ అల్ల కొడుకులు కావచ్చు, మీ ఫ్యామిలీ కొడుకులు కావచ్చు, ఈ స్టెప్లర్ దీన్ని చచ్చిపోతే పిల్లలు మనం అంటే మన నోటికి వచ్చింది కాబట్టి మనం తీసి పక్కన పెట్టాం. పిల్లల చోటుకి వస్తే ఏం చేస్తారు? దీన్ని మింగుతారు. లోపల పిల్లలు గుచ్చుకొని చచ్చిపోతాడు. బాగా మీరు అందరూ పని చేస్తున్నారు, అందరూ తమ్ముళ్ళు మీరు అందరూ చేస్తున్నారు. రోడ్ బాగా నేను తప్పుగా మాట మీరు ఒక్కరైనా ముందుకు వచ్చింది తప్పు మాట. కొంతమంది పేపర్లలో సపోర్ట్, పోలీస్ డిపార్ట్మెంట్ సపోర్ట్ కూడా ఆల్రెడీ సపోర్ట్ దట్ కమ్ షాటింగ్ హియర్, యు డోంట్ నో దట్। मैं टीवी को सपोर्ट किया। देखो गान मारने में टाइम लगेगा। अगर तुम करोड़पति रहेगा तो बात सीधी की बात नहीं है भाई। गलत काम कर रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ। तुम्हारे भी बच्चे हैं, तुम भी काम करते, तुम ओनर नहीं है, मैं मानता हूँ सबकी। ఈరోజు వార్తలు మరి హిందీ తెలుగు వార్తల కోసం చూస్తూనే ఉండండి టీవీ11. టీవీ11 ఛానల్ని టీవీతో పాటు యావత్ దేశం నెలమల నుంచి ఎప్పుడైనా లాగిన్ కావచ్చు. మా టీవీ11 ఛానల్లో లైవ్లో చూడొచ్చు. www.tv11live.comలో లైవ్ చూడొచ్చు. ఇది ఈరోజు వార్తలు. మిగతా వార్తల కోసం చూస్తూనే ఉండండి టీవీ11.